अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज आपके साथ शेयर करूंगी मैं होम रेमेडी खांसी का इलाज। जी, खुश्क खांसी हो या बलगमी खांसी हो, इसको घर में कैसे रिमूव कर सकते हैं, कैसे दूर कर सकते हैं, इसका घर में कैसे इलाज कर सकते हैं। तो जी, इसके लिए हमें बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स चाहिए, जिनमें के 4 अदद लौंग हैं जो कि फूल वाले हैं। आगे फूल इसका बना हुआ हो, फूल गिरा हुआ नहीं हो। 4 अदद लौंग और 2 अदद सब्ज़ इलायची, हर घर में ये मौजूद होते हैं। आपने ये चीज़ें लेनी हैं और इनको आग पे जला देना है। कम्प्लीटली इसको जलाना है, सिर्फ सेकना नहीं है। इतना जलाना है कि जब आपको इसको पीसे तो ये एक पाउडर की फॉर्म में आ जाए। अच्छे से आपने चारों लौंग जो हैं वो जला देने हैं। ये देखें, जिस तरह की मैं जला रही हूँ, होल्ड कर लें किसी कैचर के साथ या तो किसी चिमटे वगैरह के साथ। तो आपने इस तरह तमाम लौंग जो हैं वो 4 अदद लौंग मैंने लिए थे वो इस तरह जला देने हैं, और 2 अदद सब्ज़ इलायची ली थी उसको जला देना है कंप्लीट। और इस तरह बर्तन में रखना है। देखिए ये कितने अच्छे से जल चुके हैं बिल्कुल। इनका अब हमने पाउडर बनाना है, इनको पाउडर फॉर्म में लेके आना है। तो इसको हम बारीक पीस लेंगे, बिल्कुल पाउडर बना लेना है। जो स्पून की मदद से मैं यहाँ पे पाउडर बनाने की कोशिश कर रही हूँ, तो ये देखें पाउडर बन भी रहा है। लेकिन अगर कम्प्लीटली पाउडर नहीं बनता, इसमें कुछ पार्टिकल्स रहते हैं, तो आपने इसको अच्छे से पाउडर बनाना है। तो यहाँ पे जब मैंने देखा कि नहीं ये कम्प्लीटली पाउडर नहीं बन रहा या खाने में मुश्किल पेश आएगी, तो मैंने यहाँ पे लंगरी की मदद से इसको मज़ीद पाउडर बना लिया है। आप भी इसी मेथड से बना सकते हैं। जी, लंगरी भी ले लें, क्योंकि कोई भी अगर मिक्सी जार आपने लिया तो ये छोटा सा, तो उसमें मिक्स होगा नहीं, पाउडर बनेगा नहीं। सो लंगरी बेस्ट है। आपने उसमें इसको अच्छे से पीस लेना है, इसको पाउडर बना लेना है, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह के मैंने बनाया है। यहाँ पे इसको पाउडर बना लेना है। और अब इसमें क्या चीज़ ऐड होगी, शहद, हनी इसमें ऐड होगा तकरीबन 1 चम्मच। यहाँ पे मेरे पास बिल्कुल प्योर, बिल्कुल खालिस हनी है। आपके पास जो भी अवेलेबल है घर में, आपने वो ऐड कर देना है। अगर तो बच्चों के लिए बना रहे हैं तो सिर्फ यहाँ पे शहद ही जाएगा। लेकिन अगर आप किसी बड़े के लिए बना रहे हैं, किसी बड़े की खांसी का इलाज हो यहाँ पे हो रहा है, तो उसमें आपने अदरक के चंद कतरे, चंद ड्रॉप्स ज़रूर ऐड करने हैं। उससे आपको बहुत अच्छा फ़ील होगा, बहुत जल्दी आराम आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैंने अदरक को स्किप कर दिया, क्योंकि बच्चों को जो अदरक का रस होता है, उसका टेस्ट होता है, वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। वो खाने में जो है वो हिचकिचाहट महसूस करते हैं और नहीं खाते। सो मैंने यहाँ पे अदरक को स्किप कर दिया है। आप चाहें तो अदरक को ऐड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है। अच्छे से मिक्स करेंगे इसको हनी के साथ। ये देखिए इस तरह का पेस्ट आपने बनाना है। बिल्कुल बर्तन को अच्छे से साफ़ करना है और इस पाउडर को और हनी को जो है ना वो अच्छे से मिक्स कर देना है, जैसे कि कोई पेस्ट बन जाए। इस तरह का आप बना लेंगी और 1 चम्मच जो है वो बन जाएगा और बच्चे को आपने खिला देना है। याद रहे कि ये फ्रेश बनाएंगे और फ्रेश ही खाएंगे, इसको आप सेव नहीं कर सकते। सो इसको आपने उसी टाइम बनाना है, उसी टाइम खिलाना है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह 5 मिनट के अंदर आपके बच्चे को फ़ौरी तौर पे आराम आ जाना है। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमेशा याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।